खोड़ीबाड़ी पुलिस ने प्रतिबंधित कप सिरप व 2 लाख रुपए के साथ एक व्यक्ति को गिरफ्तार किया है। बताया गया है कि खोड़ीबाड़ी पुलिस ने खोड़ीबाड़ी के भारत नेपाल सीमा पर पानी टंकी से प्रतिबंधित कप सिरप और 2 लाख रुपए के साथ एक मादक तस्कर को गिरफ्तार किया है। आरोपी का नाम राहुल अधिकारी है। वह पानी टंकी के गौरसिंह जोत इलाके का निवासी है। पुलिस सूत्रों के अनुसार नक्सलबाड़ी से पानी टंकी आते वक्त युवक को गिरफ्तार किया गया। इसके बाद पुलिस ने तलाशी के दौरान उसके स्कूटी से 28 बोतल प्रतिबंधित कप सिरप और 2 लाख रुपए बरामद किए। आज आरोपी को सिलीगुड़ी महकमा अदालत में पेश किया गया है। खोड़ीबाड़ी पुलिस ने पूरे मामले की जांच शुरू कर दी है।